एक पुराने शहर की खामोश गली में एक सफीद, नर्म व मुलायम बली रहती थी, जिसका नाम सुनोबील था। वो निहायत मासूम और तजस्सुस से भरपूर थी। उसकी आंखें सितारों की तरह चमकती थीं और उसकी मियाओं सबको प्यारी लगती थी। एक शाम जब वो छत पर बैठी सूरज को डूबता देख रही थी, उसकी नजर सामने वाली दीवार पर एक नए चेहरे पर पड़ी। एक काला, चमकदार आंखों वाला बलि का बच्चा। वो बहादुर, पुरस्कार और दलक्ष था। उसका नाम शीडू था। वो कई गलियों, कई शहरों से होकर आया था, मगर कभी किसी जगह ज्यादा देर नहीं रखा। स्नोबील और शीडू की नजरें मिलीं और दिल भी। दिन गुजरते गए और वो खामोश नजरें शरारत भरी बातों में बदल गईं। शीडू उसे छोटे तोहफे लाता, पर का टुकड़ा, फूल या कभी कोई चमकदार कनकर। स्नोबील खुश होकर पुर करती और उसे अपनी पसंदीदा जगहें दिखाती। एक रात बारिश बहुत तेज थी। स्नोबील भीग रही थी और कांप रही थी। अचानक शीडू नमूदार हुआ, भैगा हुआ मगर मुस्कुराता। उसने स्नोबील के साथ बैठकर उसे बारिश से बचाया। उस रात बिजली की कड़क और बारिश की आवाजों में उनके दिलों ने एक दूसरे से बात की, बगैर किसी लफ्ज के। वो दोनों एक दूसरे के हो गए। वो छतों पर नाचते, जगनुओं के पीछे भागते और चांद को कहानियां सुनाते। स्नोबील ने कभी खुद को इतना जिंदा महसूस नहीं किया था, और शीडू, जो कभी किसी जगह टिकता नहीं था, स्नोबील में अपना घर पा गया। मगर मोहब्बत का सफर हमेशा आसान नहीं होता। मोहल्ले की बलियां चुपके चुपके बातें करती थीं, कुछ हसद से, कुछ शक से। वो ज्यादा देर नहीं रखेगा, कोई कहता। वो बहुत नाजुक है, दूसरा बोलता। फिर एक दिन शीडू होता, गायब हो गया। स्नोबील हर शाम उसका इंतजार करती, हवा में मुद्दम सी मियाऊं करती। दिन हफ्तों में बदल गए। उसकी आंखों की चमक मध्यम पड़ गई, मगर दिल के किसी कोने में उसे यकीन था वो लौटेगा। और वो लौट आया। एक सुबह जब सूरज की पहली किरणें जमीन पर पड़े, वो आ गया, थका हुआ, जख्मी मगर जिंदा। वो दोनों के लिए एक महफूज जगह तलाश करने गया था। स्नोबील ने आंसुओं और खुशी की पुर के साथ उसे खुश आमदीद कहा। वो दोनों एक पुराने किताब खाने के पीछे वाक़े एक पुरस्कोन बाग में मुंतकिल हो गए, जहां कोई चुपकी बातें न थीं, न तूफान। और वहां महकते चंबीली के नीचे स्नोबील और शीडू ने अपनी नई जिंदगी का आगाज किया। एक ऐसी जिंदगी जो मोहब्बत, एतबार और हमेशा के साथ से भरपूर थी।